यहाँ पे मार्केट ये बन रही थी तो बल्दिया वालों ने यहाँ पे उसे फेल कर दिया। ये देखें, मैं अंदर आया हूँ अभी। जगह जगह पे देखो ये खड्डे हो रहे हैं। ये सब बल्दिया वालों ने फेल कर दिया इसे भी। ये परे पार नहीं कर रही है। बहुत बड़ी मार्केट थी, ये माल था ये बहुत बड़ा। ठीक है, ये देखो बहुत बड़ा माल था ये सब बल्दिया ने फेल कर दिया। ये रोड के पार निकल रहा है अभी। आजा। यहाँ से जाते हैं अभी बाहर, देखते हैं वहाँ क्या है। हर चीज़ तबाह कर दी। ये दोबारा टूट के दोबारा बनेगी। ये देख सकते हो आप, हर चीज़ तहस नहस कर दी है। यहाँ पे जिन्नात का साया भी हो सकता है, लेकिन हमें क्या, हमारे से बड़ा भी कोई जिन्न है। ये देखो, ये बहुत बड़ा, हर चीज़ तबाही मची हुई है यहाँ पे।